जब मैंने पहली बार YouTube पर चैनल बनाया था तो उसका लिंक मैंने WhatsApp पर सभी के पास शेयर किया था। मेरे WhatsApp पर 120-30 कॉन्टेक्ट है और सभी बेहद खास है। पता है 130 लोगों में से सिर्फ 18 लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया था। उस दिन से मैंने एक बात सीखी थी, मैं अपनों से कभी सपोर्ट नहीं मांगूंगा। ये फॉलो सब्सक्राइब तो नहीं करेंगे मगर आईडी पर रिपोर्ट जरूर कर देंगे। अपनों से ज्यादा अनजान लोग सपोर्ट करते हैं, ये मैंने पिछले 4 महीनों में सीखा है। अगर आपका YouTube पर चैनल है तो मुझे फॉलो करके कॉमेंट में अपने चैनल का नाम लिख दो, मेरी तरफ से एक सब्सक्राइब पहुँच जाएगा।